हमारे पास आज एक पोको X3 का सेट है, जिसमें कस्टमर का कहना है इसका साउंड नहीं आ रहा है और फ्रंट कैमरा जो है वो काम नहीं कर रहा है। सो पहले हम इसको ऑन कर लेते हैं अभी। कोई साउंड नहीं आ रहा है इसमें। कैमरा भी देख लेते हैं। बैक कैमरा ये है, वर्किंग कंडीशन में है। जैसे ही हम इसका फ्रंट कैमरा चालू करते हैं तो स्क्रीन इसका ब्लर हो जाता है और इसका सेटअप ले नहीं पाए। तो मोस्ट ऑफ केस में क्या होता है कि इसमें इसका सीपीयू जो रहता है अपडेट के बाद हीट होने के कारण वो ड्राई सोल्ड हो जाता है, बैड वेल्डिंग का प्रॉब्लम आ जाती है। तो पहले हम इसको डाउनग्रेड कर चुके हैं। पहले 13.0 समथिंग था, ये अभी 12.5.8 में कन्वर्ट कर चुके, इसको डाउनग्रेड कर चुके हैं, बट प्रॉब्लम इज स्टिल सेम। सो फाइनली हमें इसका सीपीयू रिवॉल्व करना पड़ेगा। तो चलिए इसका सीपीयू भी एक बार रिवॉल्व करके देख लेते हैं कि प्रॉब्लम कहाँ से है। अगर सीपीयू से है तो ये फिक्स हो जाएगा आफ्टर रिवॉल्व। बने रहिए हमारे साथ, वीडियो को अंत तक देखिए।